आज दुनिया की सबसे छोटी दोस्ती देखें, सिर्फ 30 सेकंड की। यार बहुत जानी दुश्मनी हो गई, बस अब हम नहीं लड़ेंगे। हाँ ठीक है, आज से हम पक्के दोस्त हैं। चल यार, आजा क्रिकेट खेलते हैं। तू बैटिंग कर, मैं बॉलिंग करवाता हूँ। क्या बोला, एक बार फिर से बोल। चल क्रिकेट खेलते हैं, तू बैटिंग कर, मैं बॉलिंग करवाता हूँ। और नहीं हंसा यार, पेट में दर्द हो जाएगा। तू हंस क्यों रहा है? मैं तो ये सोच के हंस रहा हूँ कि तू बॉल कैसे करेगा, तेरे तो हाथ ही नहीं है। तूने मेरा मजाक उड़ाया, अब तू नहीं बचेगा मेरे हाथों से। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लेना।